दोस्तों, यह लड़का अपनी पत्नी से गले मिलकर ऑफिस के लिए निकल रहा होता है। तभी यह नौकरानी इस लड़के को अपने कपड़े हटाकर दिखाती है, जिसमें लिखा होता है कि मेम साहब आज घर से भागने वाली है। जिसे पढ़कर यह लड़का घबरा जाता है और फिर यह लड़का अपने बीवी को बाई बोलकर चला जाता है। जिसके बाद इस लड़की का बॉयफ्रेंड इसके घर पर आ जाता है और इस लड़की के साथ मिलकर घर का सारा पैसा और सोना लेकर दोनों जाने लगते हैं। लेकिन आगे जो होता है उसे देखने से पहले अपने पापा के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब कर दें, जो हमारे लिए दिन रात मेहनत करते हैं। तभी इस लड़की का पति इन दोनों को भागते हुए पकड़ लेता, क्योंकि इस लड़के को यह नौकरानी सब कुछ पहले ही बताई होती है।